दोस्तों, मैं हूं रोहित खुराना, आपका होस्ट इंटेलेक्ट डाइजेस्ट हिंदी पे। और आज हमारे पास है नॉइज के एक्स बड्स। इसका नाम है शॉर्ट्स एक्स बड्स। और ये ईयरपॉड्स की तरह है एप्पल के। इसके डिजाइन वाइज अगर हम देखें तो इसके काफी इंटरेस्टिंग फीचर्स हैं। तो इस वीडियो में हम इसको अनबॉक्स करने वाले हैं, आपको दिखाएंगे आपको क्या क्या मिलता है इसमें। 4,000 रुपये की कीमत पे है और इसके बेस्ट बाय लिंक्स हम नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिए अगर आप इसको खरीदना चाहें तो। इसको अनबॉक्स करेंगे, इसके बॉक्स कंटेंट्स दिखाएंगे, इसकी ऑडियो क्वालिटी के बारे में बात करेंगे और 4,000 रुपये में क्या ये वैल्यू फॉर मनी है, आपको अपना पैसा इस पे खर्चना चाहिए या नहीं खर्चना चाहिए, इसके फीचर्स की बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो हमने कर लिया इसको अनबॉक्स और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको मिल जाता है एक केस, जो कि इसका चार्जिंग और कैरिंग केस है। इसके अंदर भी बैटरी है, तो ये भी आपके ईयरफोन्स को चार्ज करता है जब बैटरी डाउन हो जाती है। तो साथ ही में 2 लीफलेट्स हैं, एक प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन के लिए और एक यूज़र मैनुअल। और यहाँ पे आपको मिल जाती है एक USB टू माइक्रो USB डेटा केबल, कुछ एक्स्ट्रा ईयर टिप्स स्मॉल और लार्ज साइज के, मीडियम साइज पे ऑलरेडी इंस्टॉल्ड हैं। और ये हैं हमारे शॉर्ट्स एक्स बड्स। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इसके चार्जिंग के जो कनेक्टर्स हैं उसके ऊपर ये टेप सी लगाई गई है, उसमें लिखा है रिमूव दिस। तो इसको हटा देता हूँ। ये लेफ़्ट और राइट दोनों पे लगी हुई है, तो आपको इसको यूज़ करने से पहले इसे हटाना होगा। इसको चार्जिंग में इसको पेयरिंग मोड में डालने के लिए आपको इसे केस में डालना होगा। और केस में जब तक ये कनेक्टर्स जो है टच नहीं करेंगे, केस में डिटेक्ट नहीं होगा। तो फर्स्ट टाइम इसको पेयरिंग मोड में डालने के लिए आपको इसको केस में इस तरीके से प्लेस करना पड़ेगा। मैंने इसका जो ट्यूटोरियल है कि इसको किस तरीके से सेटअप करना है वो चेक किया था, तो उसके हिसाब से ये केस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको एक केस की ज़रूरत पड़ेगी। आप देख सकते हैं LEDs फ्लैश कर रही हैं, तो इसको पेयरिंग मोड में डालने के लिए, रीसेट करने के लिए आपको केस की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे लाइट्स फ्लैश हो रही हैं, दैट मीन्स अभी एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं। और ये जब कनेक्ट कर जाएंगे उसके बाद में जो है आप इसको पेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप देख रहे होंगे कि इसमें कहीं भी कोई बटन्स नहीं दिए गए हैं, तो आप इसको कंट्रोल कैसे करेंगे, अब ये क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा। तो इसमें है टच कंट्रोल्स। ये जो सरफेस है और ये जो सरफेस है ये पूरा टच सेंसिटिव है। तो इसमें टैप करने पे डिफरेंट एक्शंस होते हैं। सिंगल टैप पे प्ले पॉज या फिर एक्सेप्ट रिजेक्ट कॉल्स, तो इस तरह के सिंगल टैप, डबल टैप, ट्रिपल टैप, स्वाइप अप, स्वाइप डाउन, इस तरीके से आप वॉल्यूम और इसके कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे इसके सारे फीचर्स दिए गए हैं। ये IPX5 वाटर एंड स्वेट रेजिस्टेंट है, तो आप इसको वर्कआउट के टाइम पहन सकते हैं। फुल टच कंट्रोल्स हैं, ब्लूटूथ वर्जन 5 सपोर्ट करता है, सिक्योर फिट है क्योंकि ये इन द ईयर टाइप्स है। और 4 आवर्स का प्ले टाइम है इसमें एक फुल चार्ज में। और जो इसका जो केस है ये 3 से 4 बार और चार्ज कर देता है, तो टोटल 16 आवर्स जो है कंपनी क्लेम करती है। साथ ही में इसमें वॉइस कंट्रोल यानी गूगल असिस्टेंट वगैरह का सपोर्ट दिया गया है। यहाँ पे इसके स्पेसिफिकेशंस मेंशन किए गए हैं बॉक्स पे। और इसका जो कलर जो हमारे पास है वो है पीच ऑरेंज। ये और कलर्स में भी आता है, तो अगर आपको ये कलर पसंद नहीं है तो आप इसको ब्लैक में और बाकी डिफरेंट कलर्स में भी खरीद सकते हैं। मैं इसको फटाफट से पेयर करता हूँ अपने फ़ोन के साथ और एक बार इसका जो साउंड परफॉर्मेंस है वो चेक करता हूँ और आपके पास वापस आते हैं। तो हमने कर लिया है म्यूजिक एक्सपीरियंस एक्स शॉर्ट्स पे। और ये कुछ ऐसे दिखते हैं। ये मैंने लगाया हुआ राइट में, और लेफ्ट वाला अगर मैं प्लेस करूं तो कुछ इस तरह से है। और आप देख सकते हैं काफी स्नग फिट है, गिर नहीं रहा है। और इनफैक्ट मैं इसके साथ जॉगिंग या रनिंग भी जा सकता हूँ। इसका फिट जो है मुझे काफी अच्छा लगा। इसमें है टच कंट्रोल्स, तो जो कि थोड़ा सा एनोइंग हो सकता है, एट द सेम टाइम काफी इंटरेस्टिंग भी है। कोई बटन्स नहीं है, तो आप टच करके म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हो। और इसमें जो माइक्रोफोन्स हैं वो यहाँ पर दिए गए हैं, तो आप इसके माइक होल्स देख सकते हो। मेरे ख्याल से इसमें ये जो नीचे की तरफ आपको दिख रहे हैं यही इसके माइक होल्स हैं। तो 2 माइक्रोफोन्स हैं, एक लेफ्ट पे और एक राइट पे। फिट काफी अच्छा है। लाउडनेस की बात करें तो लाउडनेस इसकी ठीक ठाक है, बहुत अच्छी भी नहीं है और बहुत बुरी भी नहीं है। किसी वायर्ड ईयरफोन से कंपेयर करेंगे तो थोड़ी सी लो है, लेकिन क्लैरिटी अच्छी है, साउंड स्टेजिंग अच्छी है, साउंड सिग्नेचर थोड़ा सा ट्रेबल हैवी है। ट्रेबल हैवी, यस, आपने ये वर्ड बहुत टाइम बाद सुना होगा, क्योंकि ज्यादातर ईयरफोन जो आपको मार्केट में मिलते हैं वो बेस हैवी होते हैं।
बट इसमें ट्रेबल थोड़ा सा ओवर पावरिंग है, जो कि कुछ लोगों को अच्छा लग सकता है। तो जो झनकार होती है, जो हाई फ्रीक्वेंसी पिच होती है, वो आपको काफी अच्छी सुनाई देगी इसमें, जो कि बुरी बात नहीं है, अच्छा है। साउंड सिग्नेचर थोड़ा बैलेंस है, ट्रेबल साइड पे थोड़ा सा हाई है, तो अगर आपको थोड़ा इरिटेटिंग लग रहा हो तो आप इसको आराम से इक्वलाइजर में जाके फिक्स कर सकते हैं। थोड़ी देर में आपको इसकी आदत हो जाएगी, सुनने में आपको ये पसंद आएंगे। कंफर्टेबल है, लाइट वेट है, फिट अच्छा है, फिनिश अच्छी है, मटेरियल क्वालिटी अच्छी है, 4 घंटे का प्लेबैक टाइम है, 4000 रुपए में पैसा वसूल। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो जरूर खरीदिए। इसके बेस्ट बाय लिंक्स मैंने नीचे डाल दिए हैं और कई सारे कलर्स में भी अवेलेबल हैं। तो इफ ऑरेंज इज नॉट योर स्टाइल यू कैन पिक ब्लैक। आप अपनी पसंद का कलर चुन सकते हैं जो आपको पसंद हो। सिर्फ 4000 रुपए में आपको एक कंफर्टेबल कन्वीनियंट ईयरफोन जो कि अच्छा साउंड करते हैं, अच्छा दिखते हैं और अच्छा फील होते हैं, ये मिल जाएंगे। इस प्राइस रेंज में काफी अच्छे हैं। तो ये था हमारा वर्टिट नॉइज एक्स शॉर्ट्स बड्स का। आपको कैसा लगा ये वीडियो? आपको कैसे लगे ईयरफोन्स? हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। आपको लगता है 4000 रुपए में इससे बेटर आपको मिल सकते हैं? तो हमें बताइए, नीचे कमेंट जरूर कीजिए। और क्यों मिल सकते हैं, कौन से वाले आपको ज्यादा पसंद हैं, इससे ज्यादा अच्छे कौन से लगते हैं, वो भी हमें कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक दबाइए। ये वीडियो समझ में आ रहे हो, अच्छे लग रहे हो तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन बजाना बिल्कुल ना भूलें। घंटी बजाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए। इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।